अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप कि बिल्कुल खैरियत से होंगे, अपने अपने घरों में खुश होंगे। और आज मैं आप लोगों को लेके जा रही हूँ शॉपिंग पे। शॉपिंग किस लिए कर रही हूँ वो मैं आप लोगों को आगे जाके बताऊँगी। तो चलें चलते हैं शॉपिंग पे और देखते हैं कि मैं क्या कुछ लेती हूँ। तो अभी हम लोग जा रहे हैं सिटी सेंटर। पहले हम लोगों ने सोचा था कहीं और जाते हैं, लेकिन फिर फाइनली डिसाइड हुआ कि हम लोग सिटी सेंटर ही चले जाते हैं। वहाँ से आराम से एक ही जगह से सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो अभी सिटी सेंटर ही जा रहे हैं और पाकिस्तान वालों के लिए कुछ शॉपिंग करनी है, कुछ गिफ्ट्स लेने हैं, वो लेंगे, थोड़ी बहुत शॉपिंग करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग एंटर हो रहे थे और फ़ीवर चेक हो रहा है हमारा। पहले जो है वो फ़ोरहेड पे चेक करते थे, लेकिन अब जो है वो हैंड पे चेक करते हैं। तो अभी फ़ीवर चेक हो गया, अभी हम अंदर जाते हैं। और यहाँ पे हस्बैंड जो है कह रहे थे सबसे पहले हम सिनेमा जाके देखते हैं कि कौन सी मूवी आई हुई है अच्छी, फिर अगर अच्छी लगी तो हम लोग देखेंगे। तो हम लोग सिनेमा की साइड जा रहे थे और वहाँ से हम लोगों ने देखा कि कोई भी ख़ास मूवी नहीं थी। लोग भी बहुत ज़्यादा तो रश नहीं है यहाँ पे, आज रश बहुत कम इसलिए भी है क्योंकि सब लोग अपनी जॉब्स वगैरह पे हैं। हम नॉर्मल डेज़ में आए हैं, अगर हम वीकेंड वगैरह पे आते हैं बहुत रश होता है उन दिनों में। तो आज क्योंकि नॉर्मल डे था, लोग जॉब्स वगैरह पे हैं, इसलिए रश नहीं है। तो यहाँ पे कोई भी मूवी जो है मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं आई, सारी बेकार थी। तो हमने सोचा कि छोड़ो, दफ़ा करो, फिर कभी आके देख लेंगे। और यहाँ पे हम लोग आ गए हैं स्मार्ट बेबी में, और मुझे लग रहा था यहाँ पे अच्छी ऑफ़र्स लगी हुई हैं। बच्चों के कुछ कपड़े लेने थे, तो अभी यहाँ से हम लोग देखेंगे कि बच्चों के कपड़े कुछ अगर हमें पसंद आते हैं तो हम यहाँ से ले लेंगे। अच्छी ऑफ़र्स लगी हुई थी वैसे यहाँ पे, लेकिन हमें चाहिए थे सर्दी के कपड़े, क्योंकि पाकिस्तान में भी अब सर्दी ज़ाहिर आना स्टार्ट हो गई है, तकरीबन आ ही गई है। तो ज़ाहिर मोटे कपड़े चाहिए थे, थोड़े सर्दी के कपड़े, तो स्वेटर वगैरह लेने थे अच्छे से, कोई मिल जाते तो यहाँ से तो कोई ख़ास पसंद नहीं आया था। मेरे हस्बैंड को भी पसंद नहीं आ रहा था। मुझे एक दो पसंद आए थे, लेकिन मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं आए। तो मैंने कहा छोड़ो, अभी कुछ और शॉप्स में भी जाके देख लेते हैं। हमने सोचा था मैक्स में जाके देख लेंगे। तो बस यहाँ से थोड़ा सा आपको विज़िट कराती हूँ, उसके बाद चलते हैं मैक्स में। वैसे यहाँ पे काफ़ी अच्छी वैरायटी थी, मुझे काफ़ी अच्छे लग रहे थे, बहुत अच्छे अच्छे ड्रेसेस थे। और जो इसकी प्राइस थी वो भी काफ़ी नॉर्मल थी। तो जो हमें चाहिए था वो यहाँ पे नहीं था, इसलिए हमने नहीं लिया कुछ भी यहाँ से। तो ये जो आप शॉप्स देख रहे हैं, ये वाली शॉप जो है वो निशाद लीलन की है। और यहाँ पे देखें तो कोई एक बंदा भी आपको नहीं दिखेगा, कोई एक कस्टमर भी नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं इनके ड्रेसेस। नॉर्मली अगर जाओ तो काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं, लेकिन अगर ये सेल वगैरह में लगाएं तो फिर इनके पास बहुत रश होता है। जैसे कि खाड़ी वगैरह की सेल लगती है, निशात की सेल लगे तो यहाँ से लोग आके ले लेते हैं। नॉर्मली मैंने देखा है कि बहुत कम लोग यहाँ पे जाते हैं। तो चलिए हम चलते हैं मैक्स में, क्योंकि मुझे लगता है कि मैक्स में मुझे चीज़ें पसंद आ जाएंगी। मोस्टली मुझे वहाँ पे चीज़ें पसंद आ जाती हैं। तो ये मैक्स में ही हम लोग आ गए हैं, अभी अंदर एंटर होंगे हम लोग। बाहर से ही मैं कुछ आप लोगों को ड्रेसेस दिखा रही थी। तो मैक्स में भी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिल जाती हैं आपको, क्वालिटी वाइज बहुत अच्छी चीज़ें होती हैं। दूसरा इसकी प्राइस भी अगर देखें तो बहुत ज़्यादा हाई भी नहीं होती और बहुत ज़्यादा लो भी नहीं होती, नॉर्मल प्राइस होती है। आम लोग भी ईज़िली यहाँ से शॉपिंग कर सकते हैं और बहुत अच्छी चीज़ें ले सकते हैं। तो यहाँ पे जो है मेरे हस्बैंड अपने लिए कुछ देख रहे थे, अपने लिए शर्ट्स देख रहे थे। तो पाकिस्तान भेजने के लिए हमें एक जैकेट चाहिए थी, और जैकेट या स्वेटर वगैरह इस तरह की कोई चीज़ हो। तो ये वाली जैकेट मेरे हस्बैंड को पसंद आ रही थी, लेकिन ये मुझे अच्छी नहीं लग रही थी।
कुछ इतनी ख़ास नहीं लग रही थी, लेकिन हस्बैंड कह रहे थे कि ये बहुत अच्छी है। तो खैर फिर ये नहीं ली थी क्योंकि मुझे पसंद नहीं आई थी। तो अभी आगे चलते और देखते हैं। बहुत ज़्यादा वैरायटी थी इनके पास। और यहाँ पे बेल्ट देख रहे थे, हस्बैंड को बेल्ट लेना था, तो ये उन्होंने एक बेल्ट लिया था। यहाँ पे काफ़ी अच्छी वैरायटी है। मैक्स में विंटर्स की बहुत ज़्यादा अच्छी वैरायटी आई हुई है और बहुत अच्छे ड्रेसेस थे, स्वेटर्स और जितनी भी चीज़ें हैं विंटर्स के हवाले से बहुत अच्छी थी सारी। तो मुझे तो बहुत अच्छी लग रही थी। तो अभी क्योंकि हम लोग गिफ्ट्स वगैरह ले रहे हैं तो खाली हमने सोचा था कि अभी गिफ्ट्स के लिए ही करते हैं शॉपिंग। बेटी के लिए भी मुझे सर्दियों की शॉपिंग करनी है, तो वो नेक्स्ट टाइम आऊँगी फिर इंशाल्लाह लूँगी, क्योंकि काफ़ी चीज़ें यहाँ पे मुझे अच्छी लग रही थी। तो मैं सोच रही थी बेटी के लिए भी लूँगी यहाँ से। सबसे अच्छी जो बात मुझे यहाँ की लगती है वो ये है कि इनकी चीज़ की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है और दूसरा इनकी प्राइस बहुत ज़्यादा हाई नहीं होती। दूसरे ब्रांड्स में चले जाओ तो वहाँ तो कानों को हाथ लगते हैं, इसलिए मैं मोस्टली यहीं पे आ जाती हूँ। और आप लोग देखें इनके प्राइसेस मैं आप लोगों को साथ साथ दिखा रही हूँ, इतनी ज़्यादा हाई नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल हैं और रेंज में हैं। तो इसलिए सबसे बेटर मुझे यही रहता है कि मैं मैक्स में आऊँ, आराम से शॉपिंग करूँ। हर चीज़ आपको यहाँ से मिल जाती है, इवन आपको कॉस्मेटिक्स मिल जाती है, मेकअप का जितना आपका सामान होता है वो मिल जाता है। इसके अलावा ज्वेलरी है वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी की मिल जाती है इनके पास से। और ड्रेसेस तो आप लोग देख लें, बच्चों के बहुत अच्छे होते हैं इनके पास। और इस बार तो मुझे लग रहा है कि ज़्यादा अच्छी क्वालिटी और ज़्यादा अच्छी वैरायटी है इनके पास। शूज़ की भी इनके पास बहुत अच्छी कलेक्शन है और मुझे अच्छे लग रहे थे काफ़ी, लेकिन आज क्योंकि गिफ्ट्स वगैरह लेने थे और पाकिस्तान के लिए शॉपिंग हो रही है तो मैंने सोचा कि नहीं, इसके अंदर कोई डंडी नहीं मारनी और कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं लेना, खाली गिफ्ट्स वगैरह ही लेने हैं जो हमें ज़रूरत है, जो चाहिए, जो कि हमने पाकिस्तान भेजने हैं। तो बस अब वही शॉपिंग होगी और तो बस कोई भी फ़ुज़ूल ख़र्ची नहीं करनी है आज, और बस जो चीज़ें चाहिए अभी वही लेंगे हम लोग, क्योंकि टाइम बहुत कम होता है हमारे पास। हमेशा की तरह लास्ट डे में शॉपिंग होती है, जिस दिन जाना होता है उससे एक दिन पहले या उसी दिन शॉपिंग हो रही होती है हमारी। और आज भी ऐसे ही हो रही है हमारी शॉपिंग, इसी दिन जाना है उसी दिन शॉपिंग हो रही है। तो ऐसे ही होता है, फिर बहुत अफरा तफरी हो जाती है, बहुत मुश्किल हो जाता है इस तरह से शॉपिंग करना और बहुत थक जाता है बंदा। तो इसीलिए बस काम की चीज़ें लेनी है, कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ को नहीं लेना है, हाथ नहीं लगाना। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह आएंगे फिर अपने लिए भी शॉपिंग करेंगे, लेकिन फ़िलहाल जो है वो गिफ्ट्स वगैरह लेने हैं और उसी के ऊपर मेरी सारी तवज्जो थी कि मैं सारी चीज़ें ले लूँ जो जो मुझे लेनी है। यहाँ मैं आ गई थी ज्वेलरी के सेक्शन में, और ज्वेलरी भी मुझे थोड़ी बहुत लेनी थी गिफ्ट्स के लिए। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा वैरायटी नहीं थी, लेकिन कुछ थोड़ी बहुत चीज़ें थी जो अच्छी थी, मुझे अच्छी लग रही थी। वैसे इनके पास बहुत अच्छी वैरायटी होती है, लेकिन इस बार ज्वेलरी की बहुत अच्छी वैरायटी नहीं थी, ज़्यादा नहीं थी, बस वही नॉर्मल सी वैरायटी थी। तो बस एक दो चीज़ें थी जो मुझे अच्छी लग गई थी और वो मैंने फिर गिफ्ट्स के लिए ले ली थी। तो इतनी ज़्यादा इनके पास वैरायटी नहीं थी
ज्वेलरी में इस बार। जी, तो यहाँ पे हो गई है हमारी शॉपिंग कंप्लीट और यहाँ पे बिलिंग वगैरह करवा रहे हैं, पे करेंगे। उसके बाद हम लोग जाएंगे, थोड़ी सी पेट पूजा करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा थकन हो गई है और भूख भी बहुत लग रही है। तो वीडियो में देख के आप लोगों को लग नहीं रहा होगा कि मैं बहुत थक गई हूँ, लेकिन मैं वाकई बहुत थक गई थी। तो ये जो ड्रेस आप लोग देख रहे हैं ना, येलो और रेड वाला, ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, ये ट्रेडिशनल सा। और मैं सोच रही थी कि अपनी बेटी के लिए एक बार तो ये लूँगी क्योंकि वो नॉर्मली इस तरह की ड्रेसेस पहनती नहीं है, ट्राउज़र शर्ट और बैंड शर्ट इस टाइप की चीज़ें पहनती है। तो ये एक ट्रेडिशनल सा बहुत प्यारा लग रहा था, तो मैंने कहा बहुत सूट करेगा उसके साथ। इंशाल्लाह हम लोग नेक्स्ट टाइम आए तो फिर ज़रूर लेंगे, क्योंकि इस टाइम तो हम लोग बहुत थक गए और इरादा यही था कि सीधे घर जाएँ। आप लोगों से भी चाहती हूँ इजाज़त, और इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आप लोगों से शेयर करूँगी कि मैंने क्या लिया था पाकिस्तान जाने के लिए, और पाकिस्तान जा कौन रहा है वो भी मैं आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी। तो अपना ख्याल रखिएगा। अगर मेरा व्लॉग पसंद आया है तो इसको लाइक कर दीजिएगा, और जो लोग नए हैं मेरे चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना सब लोग ख्याल रखिए, मुझे दुआओं में याद रखें। मिलूँगी जल्दी इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।